है क्या बहुत मुश्किल है। पानी में लगा। अरे भाई साहब ठीक तो हो? ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ओ फ्रीज में, वो फ्रीज में गया। फ्रीज में गया। और वो भी सामान गया। तो किवाड़ में गया। पानी इतना है क्या करेंगे आप? क्या करे तो या कौन मरेगा? अरे किसी से कोई यार, अभी तो सब अपना बचाव करो। फ्यूज ना उड़ जाए गाड़ी। देख कितना नारायण है। मम्मी देख, मम्मी भाई साहब निकलो निकलो। अरे पकड़ लो पकड़ लो। देखो पकड़ लो। हो गए ओ साला। देखिए जयपुर के ब्रह्मपुरी क्षेत्र में भारी वर्षा, जिसमें कई गाड़ियां डूब चुकी हैं और कई गाड़ियां तो दिख ही नहीं रही हैं और कई डूबने वाली हैं, जो कि ये सजदे में हैं अभी, इसीलिए थोड़ी बची हुई हैं।
रहेगा लच्चा आपा तेरी कसम भाई अपनी फोटो तो ले ले गाँव में आएगी ना तो भेज आएगी। मैं तो आगे नहीं जा रहा। This is the water coming into the front lawn. सोचा पानी में फटक देगा ले